हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग। तो फ्रेंड्स, आज हमारे पास है जियोनी का सेट, जियोनी P3। इसमें गाइस चार्जिंग की इश्यू है, चार्जिंग पिन जो है इसका ख़राब हो चुका है, तो हम इसी को रिप्लेस करने जा रहे हैं। तो वीडियो का एंड तक जरूर देखना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आगे आने वाले अपडेट्स आपको इजीली अवेलेबल हो जाए। ओके, तो चलो, सबसे पहले तो मैंने इसे खोल लिया है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना बोले। मैंने बोल्ट वगैरह सब निकाल दिए हैं इसके। अब सिंपली हम इसका मदरबोर्ड अलग करेंगे। ओके, तो ये इसका मदरबोर्ड है, नीचे भी एक आईसी है। तो हीटिंग हम नीचे से नहीं लगाएंगे इस पे, हो सकता है आईसी खराब हो जाए। सिंपली इसे रिमूव करते हैं। आप देख सकते हैं इसका चार्जिंग सॉकेट जो है वो डैमेज हो चुका है। सबसे पहले तो हम इसे अलग करेंगे। काफ़ी इजी है। ओके, तो आप भी ध्यान रखें कि हीटिंग जो मारे ऊपर से मारे, क्योंकि इसमें नीचे की तरफ आईसी है। नीचे हीटिंग नहीं लगाना है हमें इसमें। ओके, तो चार्जिंग सॉकेट हमने अलग कर दिया है। हमारे कोई भी प्रिंट जो है वो मिस नहीं हुआ है, इसलिए आप भी अच्छे से गर्म करें, उसके बाद ही इसे हटाएं। थोड़ा हम इसका सोल्डिंग कर लेते हैं साफ सफाई, उसके बाद इसको हम नया सॉकेट सेट करेंगे।
ओके, सोल्डिंग कर दिया है। अब हम सॉकेट सेट करेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो इसका प्रॉपर चार्जिंग सॉकेट तो है नहीं मेरे पास, तो मैं नॉर्मली ये वाला चार्जिंग सॉकेट इस पर सेट करने जा रहा हूँ। ओके, चार्जिंग को हमने साफ कर लिया है। अब इस पर हम इसे सेट करेंगे। नॉर्मली काफ़ी इजी है। सबसे पहले तो मैं आपको इस पर दिखा दूँ। अब मैंने इस पर सोल्डिंग किया था ताकि ये पकड़ भी करे अच्छे से। ओके, और इस पर भी सोल्डिंग कर रखा है प्रिंटों पे, ताकि ये प्रिंट जो है इसका अच्छे से शॉर्ट हो जाए, सेट हो जाए इस पर। तो सबसे पहले तो इसे हम वापस से हीट करेंगे। ओके, तो हमने बैक साइड से बिल्कुल हल्का सा हीटिंग लगाया इस पर, और पहले हमने इसे ऊपर से ही पूरा हीट कर लिया था। उसके बाद हमने बैक साइड पे इस पर हीटिंग हल्की सी लगाई ताकि आईसी वगैरह ना जले नीचे, और ये सेट हो जाए। ओके, तो अब ये प्रॉपर सेट हो चुका है। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। हमारी आईसी वगैरह बिल्कुल सेफ है। सॉकेट भी बिल्कुल बढ़िया से सेट हो चुका है। काफ़ी अच्छे से सेट हो गया, ये नहीं उखड़ेगा। अब हम इसे नॉर्मली आयरन से सेट करेंगे इसके सभी प्रिंटों को। ओके, तो ये परफेक्टली हो गया है। देख सकते हैं कोई भी प्रिंट इसका शॉर्ट नहीं हो रहा है आपस में, और ये अच्छे से सेट हो चुका है।